तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड सहित आम जिंक तार प्रतिक्रिया करके देखा कौन सृष्टि होटा कनिकल फ्लास्क आम हाइड्रोक्लोरिक एसिड नवा हाइड्रोक्लोरिक एसिड फॉर्मूला कौन HCl कनिकल फ्लास्क आम कौन नहीं हाइड्रोक्लोरिक एसिड बर्तमान में हाइड्रोक्लोरिक एसिड सहित जिंक दाना এটা হচ্ছে কোন জিঙ্ক দানা में पकेबा ভিতরে देखो रिएक्शन हो ना नहीं ये थाओ तो कु गैस बाहर हाइड्रोजन गैस बाहर এটা গোটে তাপ উৎপাদী রাসায়নিক প্রতিক্রিয়া এটা গরম আছে আউড়ে পকেবা देखाओ समस्त देखी पार्छ गैस गैस जो बाहर हाइड्रोजन गैस देखी पार्छ समस्ते तो आम ये परीक्षा करवा ये हाइड्रोजन गैस कि नुह तो आम जानी हाइड्रोजन गैस रे जदि निआ लगे से गोटे पॉप साउंड है शब्द कर देखा पॉप साउंड हो ना देख लो ओके पॉप साउंड है कि नहीं तो आम कन्फर्म हो गले जो गैस टा बाहर गोटे हाइड्रोजन गैस ओके तो आम हाइड्रोक्लोरिक एसिड सहित आउ थे करवा ओके साइलेंस तो आम हाइड्रोजन HCl सहित साइलेंस HCl सहित आम नहीं कौन जिंक दाना पकई तो आमर HCl सहित ये देख रिएक्शन समस्ते साइलेंस आम नहीं हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl प्लस कौन जिंक हूँ Zn रिएक्शन है रिएक्शन है कि पहले ZnCl2 प्लस H2 ZnCl2 प्लस H2 तो यहाँ बैलेंस अच्छी कि बैलेंस भी नहीं बैलेंस करें यहाँ हूँ H2 अच्छी तो यहाँ 2HCl करदे ठीक है Zn होगा कि नहीं ठीक 2HCl करदे ठीक है Zn होगा कि नहीं ठीक अच्छे यहाँ आम समतुल रासायनिक समीकरण होगला तो HCl सहित जिंक दाना रासायनिक प्रतिक्रिया होगी ZnCl2 पाइले प्लस हाइड्रोजन गैस तो हाइड्रोजन गैस कि नुह आम कन्फर्म हो गले जेहतु गोटे निआ आम जाड़े से गोटे पॉप साउंड है पॉप साउंड हो लिभिगला तो आम कन्फर्म हो गले गोटे कौन हाइड्रोजन गैस ओके बुझीपार समस्ते।